हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू सरकारी नौकरी वाले बाबा। आई एम धनंजय। जितने भी स्टूडेंट्स जिन्होंने DSSB का 44/21 जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट का एग्जाम दिया है, क्योंकि अभी आपका 16 और 23 अप्रैल को आपका एग्जाम होना बाकी है। अब ऐसे में आप सभी ये पूछ रहे हैं कि सर आंसर की कब आएगी, तो आपकी जो आंसर की है वो आपकी मई फर्स्ट वीक में आपकी आ सकती है। आपकी 2 मई से 5 मई के बीच में आपकी आंसर की आ सकती है। अब ऐसे में आप सभी स्टूडेंट ये सोच रहे हो कि आपकी इसकी कट ऑफ जो है वो आपकी क्या रहेगी। टोटल 278 वैकेंसी के लिए आपका जो फॉर्म है वो फिलअप किया गया था। अब ऐसे में आप सभी स्टूडेंट से मैं एक ही चीज कहूंगा कि अभी 1 से 9 अप्रैल के बीच में आपके एग्जाम हो चुके हैं। तो जितने भी कैंडिडेट जिन्होंने इस एग्जाम को दिया हुआ था, आप सभी अपने अटेम्प्ट से और आपकी एक्यूरेसी, आपको क्या लगता है कि आपके मार्क्स कितने आ सकते हैं, विद कैटेगरी आप जरूर मेंशन करें। क्योंकि कहीं ना कहीं ये जो डेटा है वो आपका आंसर की का जो डेटा हो उनको क्लैश करके एक बार मिलाया जाएगा और ये देखा जाएगा कि आपकी कैटेगरी में आपकी कट ऑफ जो है वो आपकी क्या जा सकती है। तो अपने अटेम्प्ट्स और साथ ही साथ आपका जो प्रोजेक्टर, आपको क्या लगता है कि आपका स्कोर क्या होगा, विद कैटेगरी कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करें। साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर करें जिससे ज़्यादा से ज़्यादा डेटा जो है वो अवेलेबल हो सके। क्योंकि जितना ज़्यादा डेटा अवेलेबल होगा उतना ही एग्जैक्ट आपकी जो कट ऑफ है वो आपकी निकाली जा सकेगी। क्योंकि इसके बाद फिर आपका सीधा आपका टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। अभी आपका सिर्फ क्या है, रिटर्न एग्जाम हो रहा है, इसके बाद आपका रिजल्ट आएगा, रिजल्ट बाद आपकी टाइपिंग होगी और फिर टाइपिंग के लिए आपको किस तरीके से प्रिपेयर होना है। क्योंकि आप सभी को अभी ये नहीं पता है कि भाई कि किस तरीके से हमें अभी टाइपिंग स्टार्ट करनी चाहिए, या जिन्होंने स्टार्ट कर दी है उनको टाइपिंग में मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो उसके लिए आप कमेंट सेक्शन में ये सारी चीज़ें आप जरूर मेंशन करें। बाकी मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कुछ अलग अपडेट्स के साथ। तब तक हमारे चैनल पर बने रहिए, सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर करें डेटा अवेलेबल के लिए। ओके।